नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे घरेलू उपचार चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं जुकाम रोग को किस प्रकार ठीक किया जाए उसके लिए कुछ नुस्खे बताने जा रहा हूँ। जुकाम रोग रोगी को बहुत परेशान करता है। इसमें सांस लेने में तकलीफ़ होती है और सोते समय आपका नाक बहता रहता है, तो इससे आपको बहुत परेशानी होती है। तो इसको किस प्रकार ठीक किया जाए उसके लिए कुछ नुस्खे बताने जा रहा हूँ। पहला नुस्खा है, उसके लिए आपको बेसन का इस्तेमाल करना है। बेसन के आटे का पूड़ा बनाकर जिसको जुकाम हुआ है उसको रोगी को आप दिन में 3 बार खिलाएं, तो आप देखोगे कि जुकाम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगा। इससे उसको बहुत लाभ मिलेगा। इसके अलावा दूसरा जो नुस्खा है दोस्तों, उसके लिए आपको गुड़ शक्कर का इस्तेमाल करना है। यदि सर्दी का जुकाम अधिक बिगड़ जाए तो पुराना गुड़ या पुरानी शक्कर लेकर उसमें दही अथवा काली मिर्च डालकर सुबह शाम खाने से जुकाम शीघ्र ही ख़त्म हो जाएगा और आपको इस जुकाम रोग से निजात मिल जाएगी। इसके अलावा तीसरा जो नुस्खा है, उसके लिए आपको आंवले का इस्तेमाल करना है। आंवले का रस, काली मिर्च और काला नमक मिलाकर सुबह के समय सेवन करने से जुकाम कैसे भी हो ठीक हो जाता है। इसका सेवन 1 मास तक करने वालों को सर्दी में कभी जुकाम होगा नहीं। यदि आपको जुकाम नहीं भी है तो भी आप इसका इस्तेमाल करें तो आपको जुकाम नहीं होगा। इसके अलावा आप अंगूर की सहायता से भी अपना जुकाम का रोग ख़त्म कर सकते हैं। सुबह नाश्ते में 100 ग्राम अंगूर गर्म दूध के साथ लेने वाले को जुकाम बहुत कम होता है। अगर आपको जुकाम है तो भी ले सकते हैं, अगर नहीं है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने इस रोग को ख़त्म करने के लिए। लहसुन को देसी घी में भूनकर खाने से भी जुकाम जो बिल्कुल ठीक हो जाता है। यदि किसी को जुकाम है तो वो ये नुस्खा अपना सकता है। इसके अलावा आप चाय को भी इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय पत्ती आराम से आपके घर में मिल जाती है, तो आप यदि आपको जुकाम है तो आप इससे भी अपना जुकाम ठीक कर सकते हैं। चाय में सौंफ, मुलट्ठी, नमक डालकर इन सबको अच्छी तरह पका लें, फिर छान कर पी लें। दिन में 3 बार चाय को पीने से जुकाम होना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। यदि आपको जुकाम है तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध होगा। और इसके अलावा आप संतरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर यदि गर्मी का जुकाम है तो आप संतरे के रस को ठंडे पानी में डालकर पी लें, इससे आपका जुकाम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। यदि आपको सर्दी का जुकाम है तो आप गर्म पानी में थोड़ा सा संतरे का रस मिला लें और इससे पिएं। दिन में आप ये 2-3 बार पिएं तो आपका जो जुकाम है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, ये थे हमारे जुकाम को किस प्रकार ठीक किया जाए उसके लिए कुछ उपचार। अगर यदि आपको ये पसंद आए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो पर लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका इस्तेमाल कर सकें। धन्यवाद दोस्तों।